Hello students, welcome back to your physics class. I hope you all are fit and fine. In the previous video, you have learnt about different scales of temperature and relation between different units of temperature, thermometer, laboratory thermometer, how to read it and what precautions we have to take care while using laboratory thermometer. So all you have learnt, today we will start with clinical thermometer. Clinical thermometer is used by a doctor. And it is also known as doctor's thermometer or medical thermometer. It is used to measure the temperature of human body. As laboratory thermometer is used to measure temperature of various substances in the laboratory, clinical thermometer is used to measure the temperature of human body. Next is the construction of clinical thermometer. The construction of clinical thermometer is same like that of laboratory thermometer. But there is one exception, that a bend or kink is made in the capillary tube in this type of thermometer. You can see the construction. Here is the bulb and this is the glass tube, or also known as stem. And within the stem there is a capillary tube, and in the capillary tube there is mercury or alcohol filled in it, and this is known as the mercury thread. Mercury thread is simply the level of mercury in the capillary tube. And this, you can see, this is the bend or kink. Why this bend or kink is made in the thermometer? This bend or kink helps to prevent the falling of mercury level from going down quickly into the bulb. That means कि अगर ये जो जैसे हम किसी भी person का temperature measure करते हैं by using a thermometer, तो ये जो mercury level है, it will rise. If the person has got fever, then it will rise. और उसके बाद अगर हम जब टेम्परेचर नोट करेंगे आफ्टर टेकिंग इट आउट ऑफ द माउथ ऑफ द पर्सन, तो क्या होगा कि ये जो मर्करी लेवल है, इट विल स्टार्ट गोइंग डाउन इनटू द बल्ब स्लोली. तो ये क्या है, धीरे धीरे क्या है, ये जो मर्करी लेवल है ये बल्ब में जाना स्टार्ट करेगा, जिसके वजह से क्या होगा कि जो रीडिंग है वो बहुत ही जल्दी, जो टेम्परेचर है उसकी टेम्परेचर रीडिंग है जो चेंज हो जाएगी. तो इससे हमें जो रीडिंग मिलेगी पर्सन के टेम्परेचर की, दैट विल बी इनएक्यूरेट, और वो जो ट्रू रीडिंग होगी वो फॉल्स होगी. तो एक्यूरेट रीडिंग लेने के लिए हमें यहाँ पर क्या करना पड़ा, बैंड और किंक बनाना पड़ा, ताकि ये जो मर्करी लेवल है ये क्या है, धीरे धीरे से बल्ब में ना जाए और हमें क्या है, जो उसकी एग्जैक्ट रीडिंग है वो मिल सके. सो दैट्स वाई अ बैंड और किंक इज मेड इन दिस क्लिनिकल थर्मोमीटर. एंड यू कैन सी देर इज वन मोर थिंग, दैट अ मार्किंग इज शोन in this thermometer. That marking is for normal body temperature, that is 98.6 degree Fahrenheit. As this thermometer is available with two scales, degree Celsius and degree Fahrenheit. ये जो thermometer है इसमें दो scales use किए जाते हैं, on the either side of the capillary tube. इस side पे आप देख सकते हो degree Celsius है की जो reading है note कर सकते हैं, और इस side में हम degree Fahrenheit की readings note कर सकते हैं. So इसमें दोनों तरह से हम temperature measure कर सकते हैं. And next is the, what is the range of this clinical thermometer? अगर हम Fahrenheit में देखें तो उसकी जो range है, ये जो temperature reading है start होगी 94 degree Fahrenheit से 109.4 degree Fahrenheit. And the range of the clinical thermometer in degree Celsius is from 35 degree Celsius to 43 degree Celsius. अगर आप 35 को Fahrenheit में convert करोगे, then you will get 94. And similarly, if you will convert 43 degree Celsius to Fahrenheit, then you will get 109.4 degree Fahrenheit. So, this is the range of clinical thermometer in both these scales. And as we know, Fahrenheit scale is more sensitive or more accurate than Celsius scale. How it is more sensitive? Because we know Celsius scale is divided into 100 equal parts or 100 equal divisions, but Fahrenheit scale is divided into 180 equal divisions. So that's why it is more sensitive than Celsius scale. जैसे मैंने आपको पहले जो previous videos में बताया था कि इसकी जो divisions है 180 divisions होती हैं, equal divisions, और इसकी जो 100 equal divisions होती हैं, तो इसकी वजह से this is more sensitive as compared to Celsius scale. So the body temperature is measured only in degree Fahrenheit. And next is how to measure temperature using a clinical thermometer, or how to read a clinical thermometer correctly. So firstly we will see
हाउ वी कैन मेजर टेम्परेचर यूजिंग अ क्लिनिकल थर्मोमीटर, हम टेम्परेचर कैसे मेजर कर सकते हैं ये हम सभी को पता है बिकॉज वी यूज थर्मोमीटर एट अवर होम्स वाइल वी गॉट फीवर. तो सबसे पहले क्या है कि फर्स्टली वी विल क्लीन द थर्मोमीटर विद एन एंटीसेप्टिक सोल्यूशन और विद वाटर और विद द सॉफ्ट क्लोथ सो एज इट गेट क्लीन. आफ्टर दैट वी विल गेट गिव सम जर्क्स टू द क्लिनिकल थर्मोमीटर. हम क्या करेंगे थर्मोमीटर को थोड़े जर्क्स देंगे, इस तरह से जर्क्स मतलब थोड़े शेक करेंगे इसको ताकि ये जो जर्क्स हम क्यों दे रहे हैं बिकॉज वी हैव टू मेक श्योर दैट द मर्क्यूरी लेवल इन द थर्मोमीटर इज बिलो द नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर दैट मीन्स 98.6 डिग्री फारेनहाइट. मतलब इससे कम होगा तभी हमें अपना जो बॉडी टेम्परेचर है वो पता चलेगा. तो इसके लिए हम उसको क्या है जर्क्स देंगे. आफ्टर गिविंग जर्क्स वी विल प्लेस दिस थर्मोमीटर इन द माउथ ऑफ द पर्सन हुज टेम्परेचर इज टू बी मेजर्ड. देन वी विल वेट फॉर 1 मिनट. आफ्टर 1 मिनट वी विल टेक इट आउट ऑफ द माउथ ऑफ द पर्सन एंड देन वी विल सी द लेवल ऑफ द मर्करी कॉलम और वी विल नोट द वेयर द दिस मर्करी थ्रेड विल एंड इन द थर्मोमीटर एंड वी विल नोट द रीडिंग ऑफ द टेम्परेचर ऑफ द ह्यूमन. सो इन दिस वे वी कैन मेजर द टेम्परेचर ऑफ अ ह्यूमन और टेम्परेचर ऑफ अ पर्सन. नेक्स्ट इज हाउ टू रीड अ क्लिनिकल थर्मोमीटर करेक्टली. ये तो था कि हम टेम्परेचर मेजर कैसे कर सकते हैं और अब है कि मेजर कर लिया तो उसको रीड कैसे करना है करेक्टली. ये उसके लिए कुछ हमें प्रिकॉशंस कुछ सावधानियां हमें बरतनी पड़ेंगी. दैट प्रिकॉशंस आर रिटन हियर. सो द प्रिकॉशंस आर टू बी टेकन वाइल रीडिंग टेम्परेचर ऑफ ए पर्सन फ्रॉम क्लिनिकल थर्मोमीटर आर फर्स्ट इज ऑलवेज होल्ड द थर्मोमीटर फ्रॉम द स्टेम एंड नॉट फ्रॉम द बल्ब. जो थर्मोमीटर है वो हमें हमेशा ही स्टेम से पकड़ना चाहिए, इस साइड से पकड़ना चाहिए ना कि बल्ब वाली साइड से. अदरवाइज बल्ब विल गिव द टेम्परेचर, इट विल स्टार्ट गिविंग द टेम्परेचर ऑफ आर हैंड. ये क्या है हमारे हाथ का टेम्परेचर बताएगा ना कि उस पर्सन का जिसका हमने टेम्परेचर नोट किया है. सो वी हैव टू कीप इट फ्रॉम द स्टेम ऑफ द थर्मोमीटर, स्टेम ऑफ इट. एंड सेकेंड इज मेक श्योर दैट द थर्मोमीटर इज वॉश्ड बिफोर एंड आफ्टर एवरी यूज. एज आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दैट बिफोर यूजिंग वी शुड वॉश इट विद एन एंटीसेप्टिक सोल्यूशन और विद वी हैव टू क्लीन इट विद द सॉफ्ट क्लोथ. नेक्स्ट इज वाइल रीडिंग द थर्मोमीटर आई शुड बी डायरेक्टली ओवर हेड द लेवल अदरवाइज इट विल लीड टू पैरलैक्स एरर. जब भी हम टेम्परेचर की रीडिंग नोट करें थर्मोमीटर से तब हमारी जो आईज है बिल्कुल उस मर्करी लेवल के सामने होनी चाहिए, बिल्कुल डायरेक्ट होनी चाहिए. अदरवाइज इससे क्या होगी पैरलैक्स एरर आ जाएगी. एरर का मतलब आप समझते हो सभी, एरर का मतलब होता है गलती या मिस्टेक या फिर जो गलत रीडिंग होगी इसका हम बोलते हैं एरर. पैरलैक्स एरर का मतलब क्या है कि द शिफ्ट इन द ऑब्जेक्ट्स पोजीशन एज व्यूड फ्रॉम डिफरेंट एंगल्स. मतलब कि जैसे हम किसी ऑब्जेक्ट की पोजीशन देखते हैं डिफरेंट डिफरेंट एंगल से, तो डिफरेंट डिफरेंट एंगल से हमें उसकी जो पोजीशन है वो डिफरेंट ही दिखाई देगी, वो उसकी सही वाली पोजीशन हमें नहीं मिलेगी. तो वो जो एरर होती है उस ऑब्जेक्ट की पोजीशन में उसको हम बोलते हैं पैरलैक्स एरर. सिमिलरली अगर हम टेम्परेचर की रीडिंग नोट कर रहे हैं थर्मोमीटर से तो जो हमारी आईज है बिल्कुल मर्करी लेवल की सामने होनी चाहिए, इट शुड बी ओवरहेड सो एज टू अवॉइड द पैरलैक्स एरर. सो वी हैव टू होल्ड द थर्मोमीटर एट आई लेवल टू टेक द करेक्ट रीडिंग. नेक्स्ट इज बिफोर मेजरिंग द टेम्परेचर ऑफ द पर्सन शेक द थर्मोमीटर वेल सो दैट द मर्करी लेवल इज बिलो द नॉर्मल मार्क. नॉर्मल मार्क मैंने आपको बताया था कि नॉर्मल मार्क इज द नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर दैट इज 98.6 डिग्री फारेनहाइट. मतलब क्या है कि टेम्परेचर मेजर करने से पहले जो थर्मोमीटर का लेवल है वो इससे बिलो होना चाहिए, तभी हम अपना जो बॉडी टेम्परेचर है वो एग्जैक्टली हम देख सकते हैं कि कितना टेम्परेचर है हमारा बॉडी का. फिफ्थ इज टू कीप द थर्मोमीटर अंडर द टंग और इन आर्मपिट फॉर एटलीस्ट 1 मिनट. ये तो हमें पता ही है कि अगर हमें टेम्परेचर मेजर करना है देन वी हैव टू कीप इट अंडर अवर टंग और इन द आर्मपिट फॉर एटलीस्ट 1 मिनट. 1 मिनट के लिए हमें ये रखना पड़ेगा. नेक्स्ट इज डिजिटल थर्मोमीटर इज बेटर फॉर किड्स टू अवॉइड एनी हजार्ड ड्यू टू ब्रेकिंग ऑफ थर्मोमीटर. यस समटाइम्स थर्मोमीटर कैन ब्रेक बिकॉज एज वी कीप द थर्मोमीटर अंडर द टंग ऑफ द किड्स सो इट कैन ब्रेक ड्यू टू द टीथ कंप्रेसिंग ऑफ द किड्स. सो टू अवॉइड एज वी नो देर इज अ मर्करी इन द थर्मोमीटर, हमें पता है कि उसमें मर्करी होता है और मर्करी जो है पॉइजन उसमें पॉइजन होती है दैट इज पॉइजनस. तो उसको अवॉइड करने के लिए जो उससे खतरा हो सकता है
we can use the digital thermometers. Digital thermometers doesn't contain any type of liquid, so it is better option for kids as compared to clinical thermometers. So next are the digital thermometers. Digital thermometers, as I have already told you, that they doesn't contain any type of liquid, and this simply measure the temperature using an electrical component called thermistor. ये क्या है जो temperature बहुत ही simple way से जो मेजर करते हैं, ये दिस इज द बल्ब ऑफ द डिजिटल थर्मोमीटर एंड ऑल द सिस्टम इज असाइंड, दिस इज असेस्ड बाय यूजिंग अ थर्मिस्टर. मतलब क्या है कि इसके अंदर ये इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट लगा होता है. थर्मिस्टर क्या है? इट इज अ रजिस्टर विच इज बेस्ड ऑन टेम्परेचर वेरिएशंस. दिस वी यू विल रीड इन द हायर क्लासेस. ये एक तरह का रजिस्टर होता है जो कि टेम्परेचर चेंज होने की, जब टेम्परेचर चेंज होता है तो उसके अकॉर्डिंगली इसकी जो रेजिस्टेंस है वो चेंज होती है, और इसके अकॉर्डिंगली ये जो टेम्परेचर है यहाँ पर डिस्प्ले करता है. यू कैन सी दिस इज द स्क्रीन ऑफ दिस थर्मोमीटर. सो ये जो थर्मोमीटर है इट इज हाईली एक्यूरेट एंड इट गिव्स द क्विक रिजल्ट्स. बहुत ही एक्यूरेट है और क्विक रिजल्ट देता है हमें, और इट कैन बी इजिली कैरीड. इसको हम इजिली कैरी कर सकते हैं क्योंकि इसको किसी भी लिक्विड में डालने की जरूरत नहीं पड़ती है. एंड टेम्परेचर कैन बी रीड मोर कन्वीनियंटली देन अ ग्लास थर्मोमीटर. और टेम्परेचर को हम डायरेक्टली ऐसे स्क्रीन से देख सकते हैं इन दिस थर्मोमीटर. सो इट विल गिव अ वेरी कन्वीनियंट रीडिंग, वेरी एक्यूरेट रीडिंग. नाउ देर आर टू टर्म्स रिगार्डिंग द रिलेटिंग टू द टेम्परेचर, हाइपरथर्मिया एंड हाइपोथर्मिया. दिस इज द सम इंफॉर्मेशन रिलेटिंग द बॉडी टेम्परेचर. इफ द बॉडी टेम्परेचर इज हायर देन द नॉर्मल टेम्परेचर, अगर हमारा बॉडी टेम्परेचर नॉर्मल टेम्परेचर से ज्यादा है, मतलब जब हमें फीवर होता है, तो उस कंडीशन को हम बोलते हैं हाइपरथर्मिया. और अगर हमारा बॉडी टेम्परेचर नॉर्मल टेम्परेचर, नॉर्मल टेम्परेचर मीन्स 98.6 डिग्री फारेनहाइट से कम होता है, तो उस कंडीशन को हम बोलते हैं हाइपोथर्मिया. सो दीज आर दी टू कंडीशंस रेफर्ड फॉर हाई टेम्परेचर एंड लो टेम्परेचर. सो दिस इज ऑल अबाउट डिफरेंट थर्मोमीटर्स. Next is, there are two activities that you can do at your home, but in the presence of your adults. First is to measure the temperature of hot water using laboratory thermometer. अगर हमें temperature measure करना है hot water का laboratory thermometer को use करके, तो उसके लिए हमें क्या क्या चाहिए? Just we need a beaker, hot water and thermometer. ये चीजें चाहिए हमें, simple है. हम क्या करेंगे, हॉट वाटर लेंगे एक बीकर में या किसी भी यूटेंसिल्स में, किसी भी बर्तन में आप ले सकते हैं उसको, और एक लेबोरेटरी थर्मोमीटर चाहिए. एंड वी विल होल्ड दैट लेबोरेटरी थर्मोमीटर इन द अपराइट पोजीशन. अपराइट पोजीशन मतलब ऐसे बिल्कुल सीधा हम उसको रखेंगे, ठीक है. एंड वी विल लोअर इट इन टू द वाटर, और इसको पानी में डाल देंगे, और उसका जो बल्ब है लेबोरेटरी थर्मोमीटर का, इट शुड बी कम्प्लीटली इन साइड द वाटर. Now we will wait for 2 minutes and after that we can read the temperature reading. उसके बाद हम temperature reading note कर सकते हैं, तो उससे हमें क्या है hot water का temperature पता चल जाएगा. So next, similarly there is another activity you can do to measure body temperature using a clinical thermometer. This I have already explained to you how we can measure temperature by using a clinical thermometer, that you also know. So I hope you understood all those topics, these topics. Thank you.